हेलो फ्रेंड, दिस इज बासिफ हुसैन और कराची में तक बारिश शुरू हो चुकी है। 4th फ्लोर पे आया हूँ पर सांस थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। ऊपर नीचे ये व्यू चेक कर रहा हूँ। तो अभी सूरत हाल ये है कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत मौसम हो चुका है। 4th फ्लोर पे ऊपर आना एक अलग ही मज़ा है इसका भी। और ये देखें किस तरीके से परिंदे उड़ रहे हैं। और ये कराची में सर्दी का हेलो फ्रेंड, दिस इज बासिफ हुसैन और कराची में तक बारिश शुरू हो चुकी है। 4th फ्लोर पे आया हूँ पर सांस थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। ऊपर नीचे ये व्यू चेक कर रहा हूँ। तो अभी सूरत हाल ये है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत मौसम हो चुका है। 4th फ्लोर पे ऊपर आना एक अलग ही मज़ा है इसका भी। और
देखें किस तरीके से परिंदे उड़ रहे हैं। और ये कराची में सर्दी के बाद पहली बारिश है। अभी बारिश का मौसम बना है, बेसिकली मगरिब का टाइम हो रहा है, मौसम बना है अभी ये बादलों की। नीचे मेरा खाना रखा हुआ है रेडी, मैंने कहा मैं अभी आ रहा हूँ और एकदम से बारिश का मौसम शुरू हो गया। और फिर कुछ ऐसे हैं कि इस वक्त कुछ मुख्तलिफ इलाकों में बारिश चल रही है और बारिश जिस तरह बढ़ती रहेगी आपको बताते रहेंगे। पूरी फैमिली को भी ऊपर बुला कर आया हूँ, वो लोग आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें क्योंकि आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है बेसिकली। और अब व्यूज़ चेक करें सिर्फ। क्या खूबसूरत मंजर है। अभी नीचे जाते मैं बाकी थोड़ी देर बाद आऊँगा, दिखाऊँगा। मेरा 4th फ्लोर है, बहुत ही लंबा रास्ता है। अज़ान